Hello students, welcome back. In this video series, we are studying class 12 and CRT book chapter 5, that is differentiability and continuity. In the previous video lecture, we have discussed till question number 21 and 22. We are starting from question number 23. Question number 23 is f(x) is equals to sin x upon x if x is greater than 0 and x plus 1 if x is greater than equals to 0. So, sorry, it is less than. So, we have to check the continuity of the discontinuity of the function. Whether the given function is discontinuous or not. So, we just apply our formula, that is LHL, RHL and the function, value function on that point. So, we start from LHL. LHL. What is LHL? Left hand limit. So, limit x tending to what? On which point the function is changing its value? That is 0. On point 0, function is varying its value or its definition. Actually, the two definitions are given here. So, on below 0, the definition of function is this. And on equal to 0 or greater than 0 for x, the function is changing its definition. So, we will check the continuity of the function on x is equal to 0. Okay. So, limit x tending to 0, function fx, we are taking minus limit. Okay, limit h tending to 0, f 0 minus h, right? Why 0 minus h? Limit minus h. Okay, limit is 0, so 0 minus h. Limit h tending to 0, which function we will use? LHL. जब x छोटा है 0 से या उस लिमिट से तब हम यूज करते हैं यहां पर LHL वाले में वाला फंक्शन यूज करेंगे. कौन सा वाला यूज करेंगे? sin x upon x. बिकॉज यहां पर x जो है वो छोटा है 0 से. सो sin 0 minus h upon 0 minus h. मैंने क्या किया, फंक्शन में गया, पहले फंक्शन चेक किया मुझे दोनों में से कौन सा फंक्शन यूज करना है और देन मैंने फंक्शन में जाकर x की जगह 0 माइनस एच पुट अप किया. ठीक है, अब देखते हैं लिमिट h टेंडिंग टू 0 साइन माइनस एच अपॉन एच साइन माइनस एच अपॉन माइनस एच. देखिए यहां पर अब ऐसा भी कह सकते हैं कि साइन फंक्शन जो है वो माइनस बाहर कर देगा तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा. तो बिल्कुल हो सकता है लिमिट एच टेंडिंग टू 0 माइनस साइन एच अपॉन माइनस एच माइनस माइनस प्लस. अब ये जो फॉर्मूला आपने पढ़ा है कि कोई भी लिमिट अगर टेंड करती है 0 के और साइन एक्स अपॉन एक्स इस तरह से है तो इस फंक्शन की वैल्यू होती है 1. सो वैल्यू ऑफ दिस इज 1. दिस इज द LHL. फॉर LHL व्हाट विल यू डू? लिमिट एक्स टेंडिंग टू 0 प्लस एफ एक्स लिमिट एच टेंडिंग टू 0 एफ 0 प्लस एच. लिमिट प्लस एच करते हैं बेटा अपन, तो मैंने कर दिया लिमिट एच टेंडिंग टू 0. द मेन थिंग इज हाउ टू सिलेक्ट द फंक्शन. अब वापस प्लस वाली लिमिट यूज कर रहे हैं. प्लस का मतलब क्या? उस लिमिट से बड़ा जब है x, तो कब है 0 से बड़ा x कब है? देखो x प्लस 1 पर है बेटा, तो x प्लस 1 रखेंगे यहां पर. तो x की जगह मुझे रखना है 0 प्लस एच. 0 प्लस एच प्लस 1, ये प्लस 1 फंक्शन वाला, ये वाला प्लस 1 है ना. तो बेटा यहां पर जैसे ही हमने 0 रखा तो वैल्यू वापस कितनी है फंक्शन की? 1. ठीक है. सेकंड देखें अपन फंक्शन की वैल्यू ऑन दैट पॉइंट f 1. f 1 कब होगा? जब x is equal to 1 है तब अपन वो वाला फंक्शन यूज करेंगे. देखो x is equal to 1 कौन सी वाली, सॉरी x is equal to 0 की बात कर रहे हैं. सॉरी अपन 0 के लिए डिस्कस कर रहे हैं, मैंने यहां से 1 पढ़ लिया. अभी अपन 0 पॉइंट के लिए डिस्कशन कर रहे हैं तो यहीं पर कंटिन्यू करते हैं. f 0
x कब है जीरो के बराबर? बोले सर यहाँ वाले फंक्शन में x प्लस वन में, तो देखो जीरो प्लस वन इज इक्वल टू वन. सो LHL, RHL and the value of function on the point are equal. So the given function is continuous at all real values. जहां पर discontinuous की possibility थी वहां पर हमने check किया, वहां पर जब discontinuous नहीं हुआ तो कहीं पर discontinuous नहीं होगा. मतलब हम बोलेंगे the given function will be not discontinuous at any point. किसी भी point पर discontinuous नहीं होगा क्योंकि इसने discontinuity check करने के लिए दी थी. और continuity के लिए बोलता तो हम ऐसा बोलेंगे this function will be continuous for all real values of x. Okay, next question देखते हैं. 24 similar तरीके से आप कीजिएगा, solve हो जाएगा. 25 भी आप कर लेंगे क्योंकि sine और cos को कैसे solve करना है मैंने आपको previous video lectures में बताया है. Question number 26 की अगर हम बात करें, question number 26 देखते हैं. Question number 26. How to solve question number 26? Fx is equals to a cos x upon pi minus 2 pi, where x does not equals to pi by 2, and 3 when x is equals to pi by 2. x is equals to pi by 2. यहाँ पर तो इन्होंने क्या दिया? अपने को फंक्शन जो है इस पॉइंट पर कंटिन्यूस दिया है. देखो क्वेश्चन में रीड करके बताता हूँ. Find the values of k so that the function f is continuous at the indicated point in exercise 26-29. मतलब ये कि जो पॉइंट दिया है इन्होंने, इस पॉइंट पर हमारा फंक्शन क्या है? कंटिन्यूस है ऑलरेडी. तो हमें k की वैल्यू फाइंड करनी है. Then we have to find k. बोले सर k कैसे फाइंड करेंगे? अपन जानते हैं ना बेटा कंडीशन क्या होती है, उस कंडीशन के अकॉर्डिंग क्वेश्चन करते हैं. चलिए अब LHL. अपन बात कर रहे हैं फॉर एक्स इक्वल्स टू पाई बाय टू. LHL, RHL और फंक्शन की वैल्यू तीनों बराबर रख देंगे तो वहीं से तो k आएगा, क्योंकि हमें सिचुएशन दिया है कि फंक्शन जो कंटिन्यूस है. तो अपन LHL और RHL निकाल के देखते हैं पहले, जो देखते हैं. सो व्हाट वी विल डू हियर, k cos x pi minus 2 pi, pi minus 2 x, yes. So for LHL, which condition function, देखो यहाँ पर not equals to pi by 2 है. It means before pi by 2 and after pi by 2 the function will be this. So we are using LHL. LHL what? A limit x tending to pi by 2 minus, because the point is right now pi by 2. So what we will do here, that is limit h tending to 0 f pi by 2 minus h, right? Limit minus h. So next one will be limit h tending to 0 function. We have to select the function, then this is the function. मैंने अभी आपको explain किया कि x नहीं है बराबर pi by 2 के, मतलब क्या है, छोटे के लिए भी यही use होगा और बड़े के लिए भी use होगा. मतलब LHL में भी यही function use करेंगे, RHL में भी यही function use करेंगे. तो देखते हैं x की जगह जाके मुझे pi by 2 minus h रखना है. k cos pi by 2 minus h and pi minus 2 into pi by 2 minus h. Okay. तो यहाँ पे आप देखेंगे तो क्या है अपना limit h tending to 0 k cos 90 minus theta sin theta sin h upon pi minus, मल्टीप्लाई किया मैंने, तो देखो 2 पाई में अपॉन 2 होगा तो माइनस पाई हो जाएगा ये, और माइनस माइनस प्लस एच, माइनस एच अपॉन 2 रह जाएंगे, नहीं 2 एच होगा, सॉरी देखो 2 एच क्यों होगा, क्योंकि 2 का मल्टीप्लाई हुआ और माइनस माइनस प्लस. ओके, एच पाई से पाई कैंसिल हो गया यहाँ. तो अब आप देखेंगे तो क्या आ रहा है, देखिए लिमिट एच टेंडिंग टू 0 k sin h upon 2h. अब आप एक चीज देखो, ये sin h upon h आ रहा है, तो अभी अपन ने प्रीवियस क्वेश्चन में करा कि sin h upon h तो सर क्या होता है, 1 होता है, लिमिट h टर्निंग टू 0, तो बचा क्या k upon 2, तो दिस इज k upon 2.
और हम जानते हैं द गिवन फंक्शन इज कंटीन्यूअस, गिवन फंक्शन इज कंटीन्यूअस, आप चाहो तो आरएचएल भी निकाल लेना, नो प्रॉब्लम, सिमिलर प्रोसेस से आएगा, क्योंकि मुझे जो आंसर निकालना है वो इससे पूरी तरह से पॉसिबल है। इसलिए मैं कर रहा हूँ एफ पाई बाई टू। देखो फंक्शन में जब मैं पाई बाई टू पुट अप कर रहा हूँ तो फंक्शन की वैल्यू क्या है, x इज इक्वल टू पाई बाई टू, तो फंक्शन की वैल्यू है 3। तो हमने देखा 3, इफ पाई बाई टू इज इक्वल टू 3, राइट। तो यहाँ पर आप जैसे पुट अप करेंगे गिवन फंक्शन इज कंटीन्यूअस, तो अपन बोलेंगे एल एच एल इज इक्वल टू आर एच एल इज इक्वल टू फंक्शन पाई बाई टू। अभी अपने को फंक्शन कंटिन्यूअस दिया है इसलिए मैंने आरएचएल नहीं भी निकाला तो चलेगा, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी वो बोल रहा है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है, मतलब आरएचएल और फंक्शन की वैल्यू को मैं बराबर रख सकता हूँ। अगर ऐसा नहीं होता, वो नहीं देता, तो पहले तीनों निकालते फिर अपन कंपैरिजन करने के बाद वहां पर डिस्कशन करते कि फंक्शन में क्या होने वाला है। तो मैं आरएचएल यहां यूज नहीं कर रहा हूं, आरएचएल इज इक्वल टू फंक्शन पाई बाय 2, तो k अपॉन 2 इज इक्वल टू 3, तो k इज इक्वल टू व्हाट, 6। तो हमारे फंक्शन की में फंक्शन जो है वो कंटिन्यूस होगा कब, जब k की वैल्यू क्या होगी, 6 होगी। इस तरह से आप भी क्वेश्चन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।